हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? अच्छे ही होंगे। हवा देखोगे? देखो, बड़ी प्यारी लग रही है। बाहर दिख जाने जैसा। और फ्री हो गई ताकि वो दोनों अभी इधर उधर कर रहे हैं। कल मेरी तबीयत थोड़ी ज़्यादा ख़राब हो गई, इसके लिए आई ही नहीं है। समझ से है बाहर जाने से। अभी मैं जा रही हूँ आराम करने, रात को आऊँगी। देखोगे, वो लोग ज़्यादा नाश्ता कर लिए तो आराम कर रहे हैं। किस चीज़ की आवाज़ आ रही है? कान में अजीब सा लग रहा है। धीरे धीरे सुबह सुबह से बोल रहे हूँ कि सब सो रहे हैं। अभी अभी ना दिन होता तब चिल्ला के बोलती। अभी मैं जा रही हूँ, कुछ टाइम में आती हूँ। बाय बाय। अभी बाय बाय। बाय। हाय। मैं पूरे दिन आज भी नहीं आई। मेरे ना सर में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है। मुझे डॉक्टर आराम करने को बोला था। ये लोग मुझे आराम नहीं करने देते, गंदे बच्चे। मुंह मत टेढ़ा करो, अंकल लोग डांटते हैं आपको। ये मुंह टेढ़ा करते हैं, इनको अंकल डांटते हैं। देखो, अब सुधर जाएंगे। मुंह बंद कर। देख रहे हो कितनी गंदगी हुई है? साफ सफाई नहीं रखता ये गंदा बच्चा। देख रहे हो, बहुत खराब है। एक बच्चा का देख रहे हो, उसके पास मम्मी पापा नहीं है, ऐसे लेटा है। यहाँ कहाँ ले जा। अभी इनको ही डांट पड़ी थी। ज़्यादा मुंह मत फैलाओ, नहीं तो आपको भी पड़ेगी। देखो, मुंह बना रहे हैं। अभी ये क्या है? हट, मुझे बोलना है। मुझे चुप करने को बोल रहे हैं। खड़ूस। अभी हम लोग आराम क्या, सोने जा रहे हैं। और जानते हो खड़ूस लोग कैसे देखते हैं? सीखो। ऐसे पूरे जाएंगे, पूरे गुस्सा होते हैं तब ऐसे पूरे जाएंगे। अरे बहुत लोग हैं। हटना भाई। देखो कितना गंदा। मैं आपको डेमो यूनिट का आवाज सुना। हटो, चलो सोना है। हटो, हट
बट ना कब तो बोलू निकाल दूं, बोलो। बोलू मेरा सर दुख रहा है। अरे मैं फ्रीज हो गया था, मेरे को मालूम भी नहीं पड़ा। बुढ़ा हो गया डॉगी। देख रहे हो कितना गंदे बच्चे हैं मेरे घर में, देख लो बहुत पसंद, देख रहे हो? इसको बोलते हैं डॉगी पे बैठना। देख रहे हो? हम यहाँ के राजा माने जाते हैं। हाय अब हम लोग सोने जा रहे हैं, बाय बाय बाय। कितना रईस बच्चा है। अरे सुनो पहले, बाय बाय, गुड नाइट। बाय मम्मा, गुड नाइट मम्मा। और बाकी बात उधार रही। गुड नाइट मम्मा, आनियन।